वॉशिंग मशीन उठा के ले जाओ कस्टमर, इस तरह बोल रहे हैं। तो हम भी चौंक गए भाई कि क्यों मेरा वॉशिंग मशीन उठवा रहे हैं। तो जब पता चला कि इसमें साउंड का प्रॉब्लम कर रहा बहुत तेज, बगल वाले रूम में एक पेशेंट रहते हैं, उन कभी भी आप जा सकते हैं, इसीलिए जल्दी आपको शुरू में तो बताएं कि इनके घर के बगल में एक पेशेंट रहते हैं। अब इनका प्रॉब्लम ये हो रहा है कि जब ये जनरेटर चालू हो रहा है, मतलब ये मशीन जब चालू हो रहा है तो जनरेटर का तरह आवाज़ कर रहा है। आवाज़ आप तो सुन ही लिए हैं। अब ये आवाज़ कर क्यों रहा है, इनका जो ड्रेन मोटर होता है उसको पंप मोटर बोलते हैं, पंप मोटर जो है वो ख़राब होने के कारण इतना तेज़ आवाज़ कर रहा है। इसीलिए जल्दी में ये बुलवाए हैं कि इनका जो मशीन है वो जल्दी से ठीक करो, न तो जो मेरे बगल में पेशेंट है वो कभी भी निपट सकते हैं। तो हम आ गए हैं, चेक कर लिए हैं। ठीक है, चेक करने के बाद जब पता चला तो इनका ड्रेन मोटर में प्रॉब्लम निकला। अब जो है फ़ोन पे ही बता दिए, तो उसके हिसाब से हम ड्रेन मोटर भी लेते हुए आए। अब इन ड्रेन मोटर हम चेक कर लेते हैं। ठीक है, अभी पहले बढ़िया से खोल लेते हैं सारा मशीन। अब इस मॉडल में एक ये है कि मशीन जो है सामने से पूरा कैबिनेट खुलता है, सारा चीज़ खुलेगा, उसके बाद जो है अंदर में लगेगा मोटर। ठीक है, ऐसे डायरेक्ट मोटर नीचे से लगता नहीं, इसको खोलना पड़ता है पूरा। इस मॉडल में यही है। अब ये समझिए कि ये ख़राब क्यों हुआ। ख़राब होने का कारण दो रीज़न है। पहला रीज़न इनका ये है कि इनका यहाँ पे पानी में डस्ट बहुत ज़्यादा है, तो उसके कारण क्या हुआ है, धीरे धीरे डस्ट जो है बनता चला गया है, तो ड्रेन मोटर में फंस गया पूरा डस्ट। उसके कारण जो है पूरा आवाज़ करना स्टार्ट कर दिया है। उसके बाद इनके मशीन में एक कॉइन भी निकला है, वो आपको हम दिखा नहीं पाए। बढ़िया से चेक कर लेंगे कपड़ा डालने से पहले। ठीक है, कपड़े में कॉइन ऑन रहता है, पिन ऑन रहता है, वो सब भी चेक कर लिए तो बेहतर है। और बाकी इसका जो मशीन का पाउडर आता है स्केल नाम है, वो भी यूज़ करेंगे। और पानी का हार्डनेस जरूर से जरूर चेक करवाइए, समझे। और बाकी मोटर अभी हम चेंज कर दे रहे हैं। ये देखिए पुराना वाला मोटर है, अभी हम नया वाला भी मोटर आपको हम दिखा देंगे। ठीक है, पूरा गंदगी पूरा निकला, एकदम बहुत गंदा ज़्यादा निकल रहा था। और सबसे बड़ी बात है क्या कि आवाज़ तो इस तरह कर रहा था कि सही बात है, कोई भी रहेगा भैया कभी सो नहीं पाएगा, इस तरह आवाज़ कर रहा था। ये हो गया पुराना वाला मोटर। ठीक है, अभी अब नया वाला मोटर जो है वो आपको हम दिखा दे रहे हैं। ये पुराना वाला ब्लैक वाला मोटर हो गया, अब देखिए नया मोटर आया। ठीक है, अब ये नया मोटर हम निकाले हैं। अब इसको लगा देंगे बस उसी तरह से, फिर वापस से जैसे था फिटिंग कर देंगे, ओके हो जाएगा मशीन। देखिए ये नया है, लगाने के बाद ओके हो जाएगा। बस क्लीनिंग कर